बॉनफायर, मज़ेदार कॉटन कैंडी, गरम गरम टिक्के एंड सीख कबाब, लोडेड फ्राइज, स्वीट ब्राउनी एंड केक, म्यूज़िक। गाइस, आज का दिन कोई आम दिन नहीं और ना ही आने वाली शाम कोई आम शाम है। ये शाम है मोहब्बत की, मुस्कुराहट की और खूबसूरत यादों की। सर्द मौसम की इस खुशगवार फिज़ा में जब ये अलाव रोशन होगा तो सिर्फ आग ही नहीं जलेगी बल्कि हमारे दिलों में बोनफायर सिर्फ आग का नाम नहीं बल्कि ये इत्तेहाद की अलामत है। मैं आप सबको इस बोनफायर 2026 में खुश आमदीद कहती हूँ। टेस्टी एंड डिलीशियस कॉटन कैंडी, जिसे कभी किसी ज़बान में लच्छे भी कहा जाता था। लोडेड फ्राइज़ पे भी बच्चों का बहुत मजमा लगा रहा है और ये लोडेड फ्राइज़ हाथों हाथ बिके हैं। इसके साथ ही स्टॉल है पास्ता, मैक्रोनी, गर्मा गर्म रोल्स, लिज़ानिया और उसके बाद ये आगे शवारमा और ये पिज़्ज़ा, रेडीमेड पिज़्ज़ा ये सामने बना के दे रहे थे। बारबेक्यू, ये देखें यहाँ पे बारबेक्यू की सलाखें सब लगी हुई हैं, सीखें, और इस पे बारबेक्यू है। और बेवरेजेस का स्टॉल था। यहाँ पे आपको हर तरह की कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह अवेलेबल। ये डेजर्ट्स, ये देखिए डेजर्ट्स का स्टॉल है। आइसक्रीम्स मिल जाएंगी, डिफरेंट टाइप ऑफ आइसक्रीम्स। तो आइसक्रीम्स लवर थे। म्यूजिशियन ने सामने खड़े होकर ढोल बजाना शुरू किया, बच्चों ने भी उसी तरह ड्रम बजाना शुरू कर दिया। गाइस, बोनफायर सिर्फ आग का नाम नहीं, ये इत्तेहाद की अलामत है, ये दोस्ती का पैगाम है, ये खानदान बनकर बैठने का मौका है। तो कामयाबी की रोशनी हर तरफ फैलती है। अब ये खूबसूरत शाम अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही है। लम्हात गुजर जाते हैं मगर यादें हमेशा बाकी रहती हैं।